अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं WM TV। डियर फ्रेंड्स, अगर आप लोग अपनी वॉशिंग मशीन को रिपेयर करवाना चाहते हैं या आप वॉशिंग मशीन ख़राब पड़ी हुई है उनके मतलब डिटेल चाहते हैं तो आप रब्ता कर सकते हैं WM सर्विस सेंटर एंड रिपेयरिंग सेंटर से। ठीक है जी, WM TV के तावन से। तो ये जो नीचे रब्ता नंबर दिया गया है इस पर आपने कॉल नहीं करनी, व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ना है। अगर कोई पार्ट रिप्लेस करवाना है व्हाट्सएप करें। अगर आपकी वॉशिंग मशीन में कोई मसला है उसकी वीडियो बना के व्हाट्सएप करें। अगर आपको कोई पार्ट डैमेज हो गया उसकी वीडियो बनाकर इस व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप करें। ठीक है, और अपनी सजेशन दे सकते हैं, मशवरे ले सकते हैं। और थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। और अगर रिपेयरिंग करवाना चाहते हैं तो रब्ता करें। थैंक यू।